चलिए दोस्तों, आपके लिए मैं बहुत ही शानदार जानकारी लेके आया हूँ व्हाट्सअप एआई डॉक्टर। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको ये नंबर को जाके अपने फोन में सेव कर लेना है और इस तरीके से अपने व्हाट्सअप में ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ये इसमें क्या है कि हम जैसे मैंने लिखा व्हाट इज द रिटन इन द प्रिस्क्रिप्शन, जो डॉक्टर हमें प्रिस्क्रिप्शन देता है, मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिया, देखिए। और इस प्रिस्क्रिप्शन के बारे में मैं पूछ रहा हूँ इनसे। तो इस ये पूरा का पूरा जानकारी यहाँ पे दे देगा, इसमें क्या लिखा हुआ, क्या दवाइयाँ, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप लाइन से, सब कुछ। अगर मान लीजिए आपका तबीयत खराब है और आपके सिर में दर्द है, पेट में दर्द है, आपके पैर में चोट लगा हुआ है, आपको कोई भी दवाई चाहिए, अगर व्हाट्सअप एआई से आप जहाँ पे आप जाके पूछिएगा, तो आपको सारा का सारा जानकारी दे देगा, दवाई का नाम दे देगा, सब कुछ दे देगा दोस्तों। ये बहुत ही शानदार चीज है। ये आपको जानकारी होना चाहिए और सबको जानकारी होनी चाहिए। इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और दोस्तों सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले दोस्तों।